समात में कमी उम्र के किसी भी हिस्से में आ सकती है। बेबी में सुनने का प्रॉब्लम हो सकता है। एक जवान आदमी के साथ इस तरह का प्रॉब्लम हो सकता है कि वो ऊँचा सुनने लगे, या फिर एज्ड पेशेंट जो होता है हियरिंग सेल्स वीक होने के साथ-साथ उनकी समात पे इफ़ेक्ट हो सकते हैं डे बाय डे। तो उम्र का जो भी हिस्सा हो, समात का मसला बन सकता है। कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो सकती है, हादसा हो गया कोई, ठीक है, आपका हेड इंजर्ड हो गया है, या फिर एक्सीडेंट हुआ जिस वजह से आपको हैवी मेडिकेशन करनी पड़ी, ठीक है, या फिर ऐसे पेशेंट जिनको कानों में शोर आने लगता है। तो जब इस तरह का सिनेरियो क्रिएट हो तो सबसे पहले जो है ना आप अपना बेसिक हेयरिंग टेस्ट करवाएँ। तो समाज के 3-4 टेस्ट हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप में से किसी को ज़रूरत हो तो आप ज़रूरत के तहत एक ऑडियोलॉजिस्ट की तरफ रुजू करें और अपनी समात पहले चेक करवाएँ। अगर बेबी में सुनने का प्रॉब्लम होता है तो सबसे पहले बेबी का आप बीरा या एएसएसआर टेस्ट करवाएँ। उसमें एग्ज़ैक्ट पता चल जाता है कि पेशेंट या यानी छोटा जो बच्चा है वो किस फ्रीक्वेंसी पे कितना सुनता है। थ्रू इलेक्ट्रोड वो क्योंकि कंप्यूटराइज़्ड टेस्ट होता है ऑटोमैटिक, थ्रू इलेक्ट्रोड जो ऑडिटरी नर्व्स के अंदर डिजिटल वेव्स गर्दिश कर रही होती हैं वो उसे मेज़र करता है। ठीक है कि बच्चा यहाँ पे रिस्पॉन्स कर रहा है, यहाँ पे नहीं कर रहा, ठीक है? वो आधे पौने घंटे का मिनिमम टेस्ट होता है, उसके बाद फाइनल पता चल जाता है कि बच्चा क्यों नहीं सुनता, या फिर कान के किस हिस्से में प्रॉब्लम है, उसकी वैल्यू का पता चल जाता है कि वो कितने परसेंट सुन रहा है, कितने परसेंट नहीं सुन रहा। इसी तरह अगर किसी बड़े पेशेंट के साथ इस तरह सिचुएशन होती है, लाइक 10-12 साल से ऊपर, ठीक है? तो उनका प्योर टोन ऑडियोमेट्री टेस्ट किया जाता है, ऑडियोग्राम भी उसे कहते हैं, ठीक है? वो टेस्ट आप अपना करवाएँ, वो भी बेसिक हियरिंग टेस्ट है जिसमें आपकी हियरिंग एबिलिटी को मेज़र किया जाता है। उसमें आपका हियरिंग लॉस कितना है, हियरिंग पावर कितनी है, आप कहाँ सुनते हैं, कितना रिस्पॉन्स करते हैं, कितना नहीं करते। और उसके बाद एक आपके कान के पर्दे का टेस्ट होता है जिसे टिम्पैनोमेट्री कहते हैं। वो कान के पर्दे का एयर प्रेशर चेक करने के लिए होता है, या पर्दे की मूवमेंट चेक करने के लिए, या वैक्स आने की वजह से पर्दा दबा हुआ तो नहीं है। ये कान के पर्दे का टेस्ट होता है। इसके बाद कुछ लोग हैं जिनके कानों में शोर आता है, ठीक है? वो अपना tinnitus का टेस्ट करवाएँ, उसमें वो जो शोर आ रहा होता है उसकी कैफ़ियत का पता चलता है, शेप का पता चलता है कि उसे आवाज़ किस तरह की आ रही है, कितने लेवल की आ रही है। तो ये तो आपकी समात के टेस्ट थे। समात के बाद अगर आपको ऑडियोलॉजिस्ट समात के टेस्ट के बाद अगर ये रिकमेंड करें कि आपको आले की ज़रूरत है, तो आला 2-3 तरह का होता है। टेक्नोलॉजी की बात करें तो एक आला मैनुअल होता है, एक डिजिटल होता है, कंप्यूटराइज़्ड प्रोग्रामेबल। और अगर हम टाइप्स की बात करें तो एक बीटी हियरिंग एड होता है जो कान के इस तरह ऊपर लग जाता है बिहाइंड द ईयर, और एक कैनाल के अंदर लग जाता है आला, उसमें भी कोई फुल शेल वाला होता है, कोई हाफ शेल वाला होता है। तो लेकिन इससे पहले मैं जो आपको एक इम्पोर्टेंट चीज़ शेयर करना चाहूँगा वो ये है, कुछ लोग चाइना के हेयरिंग एड किसी भी मेडिकल स्टोर से लेके लगा लेते हैं 1500, 2000 का, 3000 का, तो वो नहीं लगवाना चाहिए। उसकी बेसिक रीज़न ये है कि उसमें डिस्टॉर्शन ज़्यादा होता है, नियर टू नेचुरल जो साउंड होती है वो कम होती है। ठीक है, वो मुसलसल जब शोर दिमाग को लगता रहता है तो सर चकराने लगता है। ठीक है, वो डिजिटल नहीं होता, वो सिंपल एक एम्पलीफायर होता है। ठीक है, तो उसके लिए आप लोगों को चाहिए कि 4-6 दिन लेट लगवा लें, लेकिन चीज़ ऐसी लगवाएँ जिसके ऊपर जिसकी साउंड क्वालिटी अच्छी हो, ठीक है? आप उसके ऊपर कम्फ़र्ट रहें। आपने 8-10 हज़ार या 20 हज़ार जो पे किया है, उसका एट लीस्ट आपको अल्टरनेट तो पे बैक होना चाहिए ना। तो वो आप चाइना का हेयरिंग एड यूज़ नहीं करें, ठीक है? दूसरा फिर उसके बाद आ गया कि कौन-सा हेयरिंग एड लगवाना चाहिए। बेबी के अंदर मोस्टली ये होता है कि जो छोटे बच्चों को आले लग रहे होते हैं, वो इस तरह के आले होते हैं जो बीटी हेयरिंग एड होते हैं, बिहाइंड द ईयर। ये इस तरह लग जाते हैं कान के ऊपर, और यहाँ पे जो मोल्ड होता है, फिनाइल का साइज़ लेके मोल्ड बनाया जाता है, और मोल्ड पाइप के साथ ये इसकी जो ईयर हुक होती है इसे कनेक्ट कर दिया जाता है। जब ये मुकम्मल वर्किंग पोज़ीशन में आता है तो साउंड यहाँ से उस मोल्ड के थ्रू आगे कैनाल तक डिलीवर होती है। ठीक है? ये छोटे बच्चे का प्रॉब्लम हो तो उन्हें भी बीटी हियरिंग एड लगते हैं।
अगर वो लॉस पे आगे डिपेंड करता है कि आप 80 डीबी वाला लगवा रहे हैं या सुपर पावर हेयरिंग एड लगवा रहे हैं, वो लॉस पे डिपेंड करता है। वो एक ऑडियोलॉजिस्ट टेस्ट परफॉर्म करने के बाद आप लोगों को बताएंगे। और दूसरा ये है कि जब एजड कोई पेशेंट होता है, तो एजड पेशेंट को भी ज़्यादातर हम यही रिकमेंड करते हैं कि आप बिहाइंड द ईयर लगवाएं। उसकी वजह ये है कि एक तो लॉस भी होता है, और दूसरा ये है कि उनकी कैनाल जो होती है वो एज के साथ साथ जो जिस्म होता है वो उसकी गिरफ्त उतनी ग्रिप मजबूत नहीं रहती। ठीक है, जिस्म ढीला हो जाता है, तो वो फिर जो आले कान के अंदर वाले होते हैं वो फिर गिर जाते हैं, वहाँ से फिसल के बाहर आ जाते हैं। ठीक है, ये तो बीटी हेयरिंग एड था जिसका मैंने आपको बताया। उसके बाद जो यंग पेशेंट हैं वो ज़्यादातर कान के अंदर वाला हेयरिंग एड लगवाते हैं। इस तरह का बिल्कुल छोटा सा होता है, ये कान के अंदर लग जाता है, मगर इससे भी छोटा होता है। ये मैं आपको लगा के बता भी देता हूँ, ये देखिए इस तरह, ये अभी मेरे साइज़ का नहीं है, ठीक है, लेकिन मैंने कान के अंदर लगा के बताया कि इस तरह का होता है। जब ये मेरी कैनाल के साइज़ के अकॉर्डिंग होगा तो ये बिल्कुल एडजस्ट हो जाएगा। लेकिन इससे छोटा जो हेयरिंग एड होता है, बिल्कुल माइक्रोचिप की तरह, जो बिल्कुल इनविजिबल इन कैनाल होता है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ रफली। ठीक है, वो बिल्कुल इस तरह छोटा-सा होता है। अभी ये देखें, ये छोटा-सा हेयरिंग एड है, मैं अपने कान के अंदर लगाऊँगा। ठीक है, ये देखें, आपको शायद नज़र नहीं आ रहा, अगर आ रहा है तो हल्का-सा नज़र आ रहा है, अगर कोई सामने से देखे तो सामने से बिल्कुल नज़र नहीं आएगा। तो सो आई सजेस्ट यू कि आप लोगों को जो जब भी आला लगवाना है, जब ज़रूरत पड़ती है तो आप लोग हेयरिंग एड, डिजिटल हेयरिंग एड लगवाएँ, प्रोग्रामेबल, कंप्यूटराइज़। ठीक है? तो अभी आपके इस शहर कसूर के अंदर डीएचके हॉस्पिटल जो स्टील बाग में है, इसके बिल्कुल करीब शरीफ प्लाजा फर्स्ट फ्लोर ऑफिस नंबर 5 में ये ऑडियोलॉजी की तमाम सर्विसेज फर्स्ट टाइम मुतारफ़ करवाई गई हैं। अगर आप में से किसी को समाज का प्रॉब्लम है, कानों में शोर आता है, वो उम्र का कोई भी हिस्सा हो, ठीक है, आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कॉल करके अपॉइंटमेंट लें। अगर हेयरिंग एड की ज़रूरत है, हेयरिंग एड, क्योंकि यहाँ पे एक ही छत के नीचे हेयरिंग टेस्ट सारे किए जाते हैं, फिर अकॉर्डिंग टू टेस्ट रिपोर्ट आगे सारे हेयरिंग एड की फिटिंग की जाती है, और आलों की रिपेयरिंग भी यहाँ पे होती है, प्रोग्रामिंग भी होती है, और मोल्ड वगैरह भी बनाए जाते हैं। सिंपल इज़ दैट कि ऑडियोलॉजी के रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज हैं वो एक ही छत के नीचे प्रोवाइड की जा रही हैं। आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कांटेक्ट करें, आप अपनी अपॉइंटमेंट लेके आप यहाँ विज़िट कर सकते हैं। आपकी बेसिक सारी जो हियरिंग असेसमेंट है वो भी हो जाएगी, अकॉर्डिंग टू टेस्ट रिपोर्ट हेयरिंग एड की